नमः शिवाय, जय महाकाल, जय गुरुदेव। दोस्तों, ऐसा कई बार हमने देखा है कि फैमिली में या फिर कहीं पे एक बार सर्दी अगर हो जाती है तो जल्दी बॉडी में से नहीं जाता है। और अभी फिलहाल जो क्लाइमेट चल रहा है उसके हिसाब से भी जब मौसम चेंज होता है तब भी सर्दी और सर्दी के साथ बुखार आ जाता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि जब हमारे बॉडी के अंदर हमारे टेम्परेचर या ड्यू टू वायरल जो भी रीजन हो, अगर शरीर उस टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाती है तब फिर उसके वजह से हमारे शरीर के अंदर बुखार और बहुत ज्यादा सर्दी वगैरह होती है। तो आइए आज एक ऐसी मुद्रा बताता हूं मैं आपको, लिंग मुद्रा, जिससे कि शरीर की सारी सर्दी गायब हो जाएगी। आप खुद देख सकते हो। अब मैं बैठ चुका हूं अर्ध सुखासन आसन में। आप अर्ध सुखासन या सुखासन में बैठ सकते हो। अब करना क्या है? करना यह है कि आपकी जो सारी उंगलियों को एक दूसरे से फंसाना है। आप देख सकते हो कैसे हमने फंसा लिया। यू हैव टू इंटरसेक्ट यूर बोथ द फिंगर्स विथ ईच अदर लाइक दिस। ठीक है, ये देख लिया आपने ऐसे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, आपको लेफ्ट हैंड का अंगूठा ऐसे ऊपर रखना है। लेफ्ट हैंड का अंगूठा आप देख सकते हो। और फिर आपकी जो फर्स्ट फिंगर है राइट हैंड की और राइट हैंड का थंब एक दूसरे से स्पर्श होगा। आप देख सकते हो, कैमरा आई थिंक जूम होगा और थोड़ा और आपको यहाँ से नजारा मिल जाएगा। फिर से दिखा रहा हूं मैं, ये देखिए, ये हुआ अंगूठा, सारी उंगलियां एक दूसरे से आपस में स्पर्श हुई। ठीक है, लेफ्ट थंब जो है, लिंग मुद्रा, लेफ्ट थंब आपका एकदम स्ट्रेट और फिर फर्स्ट फिंगर और अंगूठे के टिप एक दूसरे से हल्का सा टच। आप देख सकते हो। नाउ दिस इज द मुद्रा व्हाट यू हैव टू डू। अब करना क्या आपको, इस तरह से आप इस तरह से इसको रख सकते हो यहाँ पे आपके मणिपुर चक्र पे, नाभि पे। ठीक है, अब एक बार फिर से दिखा रहा हूँ, देखिए कैसे हुआ है। यू कैन सी। ठीक है, आपने क्या देखा, लेफ्ट थंब जो है एकदम स्ट्रेट है, फर्स्ट फिंगर और राइट थंब हल्का सा एक दूसरे के साथ स्पर्श किए हुए हैं एक सर्कल में। शिवलिंग आपने जिस तरह से देखा है, शिवलिंग में ठीक उसी प्रकार ऊपर की मुद्रा नजर आ रही है। ठीक है, आप यहाँ पे इस तरह से इसको रेस्ट दे सकते हो। इस तरह से अपनी मुद्रा को यहाँ पे रख सकते हो या फिर मणिपुर चक्र पे, वेयरएवर यू फील कंफर्टेबल। अगर थोड़ा हमें 20 मिनट करना है तो आई विल एडवाइज यू जस्ट कीप इट हियर लाइक दिस। ध्यान रहे कि मुद्रा की स्थिति इस तरह से नहीं होके सीधे स्ट्रेट होनी चाहिए। और जब आपको लगे आप स्ट्रेट नहीं रख पा रहे, यू कैन कीप लाइक दिस यहाँ पे। और अगर आपको कंफर्टेबली हो रहा है 90 डिग्री तो आपको यहाँ पे रखना है। अब ये हुआ आपका लेफ्ट हैंड से लिंग मुद्रा। एंड जस्ट ऑब्जर्व योर ब्रेथ। शरीर के अंदर श्वास आ रही है और जा रही है, श्वास आ रही है और जा रही है। पूरा ध्यान अपने ब्रेथ के ऊपर और पूरे ध्यान को अपने नावल के पास रखेंगे। अब नाभि के पास, नाभि के पास ध्यान रखते हुए अपने ब्रेथ को ऑब्जर्व करना है। ठीक है, ये आपको 5 से 7 मिनट लेफ्ट हैंड से करना है। उसके बाद सेम चीज यू हैव टू डू फ्रॉम द राइट हैंड। सेम चीज हमने इंटरसेक्ट किया। अब यहाँ पे आपका राइट जो है, राइट देखिए क्या है, हमने यहाँ पे लेफ्ट लिया था। ठीक है, अब यहाँ पे जो है आपका राइट अंगूठा पूरा इसमें हो जाएगा और ये यहाँ पे इस तरह से लेफ्ट, ये देखिए, ये सारी चीजें ऐसे आ जाएंगी। लेफ्ट यहाँ पे हुआ। अब लेफ्ट हैंड जब आपका इंटरसेक्ट होगा तो बाकी की उंगलियों को फिर आप इस तरह से ऐसे रखेंगे। फिर से देख सकते हो। Okay, then again you have to sit very comfortably and easily and observe your breath. पूरा ध्यान अपने श्वास के ऊपर, अपने ब्रेथ के ऊपर ध्यान रहे। और यहाँ पे फिर आप इसे थोड़ा सा मणिपुर चक्र पे ले सकते हैं। एंड ऑब्जर्व योर ब्रेथ फ्रॉम navel to the nose and from nose to the navel। और ये भी आपको 5 से 7 मिनट करना है।
तो आप देखेंगे, आप जैसे इस मुद्रा में आते हैं, जैसे मैंने पहले ही कहा कि देखिए ये इस तरह से लेफ्ट हुआ, दूसरी तरफ से हमने जब किया तो आपको ये थंब काफी इसमें रखना है, एंड देन यू हैव टू गो विद अदर डायरेक्शन एंड डू इन द सेम वे। पूरा ध्यान बेली बटन के पास, नाभि के पास, या तो रेस्ट कर सकते हैं, ऑब्जर्व योर ब्रेथ। और आप देखोगे कि जैसे ही आप इस मुद्रा को करते हो तो आपके शरीर के अंदर से जो भी खांसी, बलगम, इवन ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स है वो बाहर निकल जाएंगी। कभी कभी हमें सर्दी की वजह से जो बुखार होता है बुखार भी चला जाएगा। वॉट एवर यू हैव द टेम्परेचर ऑल्सो, दैट ऑल्सो गोइंग टू कीप अवे फ्रॉम योर बॉडी। अब इसे किसे नहीं करना है, तो जिसे बहुत ज्यादा हाई ब्लड प्रेशर है, हाई बीपी है, हाई बीपी वाले सब अवॉइड करेंगे इसे, ठीक है। और आप कोशिश करेंगे जब बहुत गर्मी है, यानी कि टेम्परेचर इज वेरी हाई, काफी स्वेटिंग हो रही है आपको, तो स्वेटिंग में भी, गर्माहट में भी आपको इसे नहीं करना है। और इसे करना है आपको जब भी सर्दी हो रही है। यू कैन डू इट एंड यू कैन फाइंड दिस रेमेडी मुद्रा वेरी इफेक्टिव। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी। जय महाकाल, जय गुरुदेव, जय हिंद। सी यू सून। थैंक यू सो मच। ओम नमः शिवाय।